ये है मेरे दो प्यारे से पैरट। ठीक है, और इनको मैंने थ्रू हैंड फीडिंग बड़ा किया है। ये अभी मैक्सिमम 5 मंथ्स के हैं। ये बहुत अच्छे हैं और इनकी लुक आप ज़रा चेक करो। ये बाइट नहीं करते, ये अभी टॉकिंग सीखने पे हैं, तो टॉकिंग अभी करते नहीं हैं लेकिन ट्राई ज़रूर करते हैं। छोटे हैं अभी बहुत ज़्यादा छोटे। ठीक है, आई होप आपको पसंद आएंगे। अल्लाह हाफिज़।